इसको एडजस्ट करते हैं। 95% प्लस रिलीफ। साइड के इधर वाला पेन था ये। हाँ हाँ, इसके आगे आता है। ये L4 L5 आगे T12 और L1 ऊपर देखो। रिलैक्स, दोनों हाथ ऊपर करो सीधे। ये हाथ थोड़ा सा बंद है आपका। सीधा करो, सीधा करो। थोड़ा ऊपर होना। सीधा करो पैर। सीधा। कब से हो रहा था इधर आपको? दर्द में होगा 2 साल लगभग। 2 सालों से। थोड़ा स्ट्रेट बैठो। यहाँ ये लग छोड़ो। ये वाला छोड़ो। ठीक है। इस साइड होता था? हाँ, इस साइड? इस साइड नहीं, इस साइड इस साइड ज़्यादा। थोड़ा गर्दन भी आपकी आगे की ओर बढ़ गई है, ऐसे आग की ओर। नीला छोड़ो। नीला। इस साइड पर बैठो। इस साइड आओ। ठीक है। हो गया। चल के देखिए सर। देखिए खूब चलिए, आराम से चलिए। कैसा लग रहा है? काफी रिलैक्स है। पहले तो ऐसा लग रहा था ना पैर झूठा हो रहा है, पैर झटके से गिर रहा था नीचे। अच्छा, आपने कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट कराया, आपको मतलब क्या क्या प्रॉब्लम थी? मेरे एक तो साइड का नर्व में दर्द था, इसकी वजह से घुटने में दर्द था, पैर छोटा लग रहा था चलते टाइम, भी लगता था झटके से पैर गिर रहा है, और पीछे की पूरी स्पाइन चपड़ी हुई थी ना, तो पीछे बैंड होता था, एक्सरसाइज करने में दिक्कत थी, जब भी अगर एक्सरसाइज करो तो बहुत आवाज करती थी, उसकी वजह से ये भी दर्द आता था एल्बो तक। गर्दन में भी दर्द? हाँ, गर्दन में, हाथ दोनों शोल्डर में दर्द आता था। तो काफी ज्यादा दिक्कत थी। तो आपको अभी मतलब कैसा महसूस हो रहा मुझे है? अब तो 95% प्लस रिलीफ है। मुझे दर्द तो नहीं है, बट हल्का फुल्का कभी लगता था, बस बाकी कुछ नहीं है। आपने आज चौथा सेशन दिया है। हाँ, चौथे सेशन के बाद आपको जो है, हाँ, फोर्थ सेशन में आपको जो है काफी ज्यादा आपको रिलीफ लग रहा है ना? तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। क्या मैं आपकी वीडियो यूट्यूब पर पब्लिश कर सकता हूँ? हाँ, बिल्कुल। थैंक यू। ओके सर, ये आदमी से मेरे को काफी अच्छा लगा सर के साथ।
जय हिंद, बाय बाय, मिलते हैं अगले एपिसोड में।